हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक बॉय मुकेश में। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, अगर आपके इन्फिनिक्स के फ़ोन में वॉल्यूम जो है, आवाज़ जो है बहुत ही कम आता है, आप जो साउंड को बढ़ाना चाहते हैं वो भी अपने फ़ोन के सेटिंग से, तो चलिए मैं आपको दिखाऊंगा कैसे बढ़ा सकते हैं। और 100% वर्किंग ट्रिक है दोस्तों। इन्फिनिक्स का कोई भी फ़ोन हो, सब में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले आप एक बार ट्राई जरूर करिए। 100% वर्किंग ट्रिक है दोस्तों। सबसे पहले आप सेटिंग में आ जाइए। सेटिंग में आने के बाद आप थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पे स्पेशल फंक्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। स्पेशल फंक्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अगर स्पेशल फंक्शन नहीं दिया हुआ है, आगे बताएंगे क्या करना है। आप ऑप्शन सर्च कर सकते हो, ऑप्शन को अभी बताएंगे। यहाँ पे सबसे नीचे आएंगे, स्पेशल फंक्शन के बाद एक्सेसिबिलिटी पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस, और यहाँ पे और थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पे आप लोगों को नीचे आने के बाद एक देख सकते हैं ऑडियो एडजस्टमेंट नाम से ऑप्शन मिल जाता है। जब आप इस पर क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलता है। जिन लोगों के फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं मिल रहा था वो डायरेक्ट यहाँ पे सर्च कर लेंगे मोनो ऑडियो। यहाँ पे बैक आ जाते हैं, सर्च कर लेते हैं मोनो, MONO, यानी मोनो लिख के आप सर्च करते हो तो मोनो ऑडियो ऑप्शन मिल जाता है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, कोई भी मॉडल हो इन्फिनिक्स का, सब में मिलेगा ऑप्शन। आप मोनो ऑडियो क्लिक करिए, सर्च करिए, ये मोनो ऑडियो मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके इस ऑप्शन को ऑन कर दीजिए। जैसे आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो यहाँ पे नीचे की साइड आपको ऑडियो बैलेंस मिलता है। आप राइट साइड करते हो तो आप चेक करिए, राइट साइड करने पे अगर आपके फ़ोन में साउंड बढ़ जाता है, साउंड की अच्छी क्वालिटी आने लगती है, तो राइट साइड में रखिए, वरना आप लेफ्ट साइड में कर दीजिए। और लेफ्ट साइड में करने से अगर आपके फ़ोन में बेटर साउंड आता है तो लेफ्ट में रखेंगे, वरना राइट में। और बीच में भी करके आप देख लीजिए कहाँ पे आपके फ़ोन में साउंड आता है अच्छा। तो तीनों आप पोजीशन एक बार चेक कर लेंगे, तीनों में से किसी एक पोजीशन पे आपको बहुत ही अच्छा जो है क्वालिटी में साउंड मिलेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से आप अपने साउंड क्वालिटी को, साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।